वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। गाइस कैसे, उम्मीद करता हूँ आप सारे खैरियत से हो। तो गाइस आज फिर एक कंपैरिजन वीडियो लेके आया हूँ। जो वीडियो का टाइटल है वो है पाकिस्तानी वर्सेस इंडिया बिगेस्ट 10 रेलवे स्टेशन। तो आज इन दोनों देशों का हम करने वाले हैं कंपैरिजन। इनके 10 जो बड़े रेलवे स्टेशन है उनका कंपैरिजन करने वाले हैं। तो पहले चलते हैं, वीडियो देखते हैं। और जो चैनल पे भाई नए हैं तो प्लीज आके जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, इस वीडियो में आपको पाकिस्तान और इंडिया के 10 बड़े रेलवे स्टेशन करके दिखाया जाएगा। वीडियो के पहले हिस्से में आपको पाकिस्तान के 10 रेलवे स्टेशन, पाकिस्तान के 10 बड़े रेलवे स्टेशन, इंडिया के 10 सबसे बड़े इंडिया के 10 बड़े रेलवे स्टेशन। और वीडियो के एंड पर अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा कि आपको किस मुल्क के रेलवे स्टेशन पसंद आए। बिगेस्ट रेलवे स्टेशन ऑफ पाकिस्तान का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कौन सा है? अगर नहीं तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है, क्योंकि इस वीडियो में ना सिर्फ आपको पाकिस्तान के 10 बड़े रेलवे स्टेशन के बारे में बताया जाएगा, बल्कि वहाँ कौन कौन सी सहूलियात हैं ये भी मालूम होगा। तो दोस्तों, आखिर कौन से हैं वो पाकिस्तान के 10 बड़े रेलवे स्टेशन, और क्या आपके शहर में जो रेलवे स्टेशन है वो भी इस लिस्ट में शामिल किया गया है? अपना जवाब वीडियो के एंड में कमेंट की मुश्किल है, हमारे साथ मेरे शहर का तो नहीं। तो चलिए फिर बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। गोल्डा शरीफ जंक्शन टॉप 10 क्लब। ये चैनल है, इसको जरूर जाकर सब्सक्राइब कीजिएगा। ओरिजिनल वीडियो यहाँ से मिलेगी। रेलवे स्टेशन दोस्तों, सक्खर रेलवे स्टेशन को पाकिस्तान का एक कदीम स्टेशन भी माना जाता है, जिसे लौरा स्टेशन भी कहा जाता है। ये यहाँ के मशहूर गेट के करीब वाक़या है, और ये स्टेशन वजारत रेलवे की मलकियत में आता है। यहाँ से 3 बड़ी ट्रेनें निकलती हैं, जिनमें जाफ़र एक्सप्रेस, अकबर बुख्ती एक्सप्रेस और सक्खर एक्सप्रेस शामिल हैं। यहाँ मुसाफिरों के लिए वेटिंग एरियाज़, टिकट रिजर्वेशन, फूड स्टॉल्स, टक शॉप्स और पीने का साफ़ पानी दस्तयाब हैं। नंबर 9 हैदराबाद रेलवे स्टेशन। दोस्तों, ये पाकिस्तान के मसरूफ़ तरीन रेलवे स्टेशन में से एक है। ये सिंध का एक अहम स्टेशन माना जाता है, जिसमें ये चंद लाइनें हैं: हैदराबाद बदीन लाइन, हैदराबाद खोखरापार लाइन और कराची पेशावर रेलवे लाइन। इसमें 8 ट्रैक्स और 5 प्लेटफॉर्म्स हैं। पाकिस्तान की वजारत रेलवे इसकी मालिक है। रोज़मर्रा सहूलियात के अलावा मुसाफिर अगर चाहें तो यहाँ वाशरूम्स, टक शॉप्स, वेटिंग एरियाज़ और मशरूबात आसानी से तलाश कर सकते हैं। नंबर 8 रहीम यार खान रेलवे स्टेशन। दोस्तों, ये स्टेशन न सिर्फ पाकिस्तान के बड़े बल्कि कदीम रेलवे स्टेशन में भी शुमार किया जाता है, जिसे अब मुनासिब देखभाल और जदीद सहूलियात से आरास्ता करने की ज़रूरत है। कोयटा, लाहौर, सरगोदा, बहावलपुर, हैदराबाद, कराची, मुल्तान, पेशावर और जंग यहाँ से निकलने वाली ट्रेनों के अहम रूट हैं। यहाँ वेटिंग एरिया पंजाब का तकरीबन आखिरी जिला हो जाता है। कैमरास भी हैं। इसके अलावा यहाँ चाय के स्टॉल्स और खाने पीने की दुकानें भी दस्तयाब हैं। वो तो होंगी यार, खाने पीने के अलावा। गुजरावाला रेलवे स्टेशन। गुजरावाला ये कुछ बेहतर है। पाकिस्तान के बड़े स्टेशन में शामिल किया गया है, जो वजारत रेलवे के पास है। यहाँ मुसाफिरों के लिए बड़े वेटिंग एरियाज़, फूड कैफ़ेज़, न्यूज़पेपर स्टैंड, सिक्योरिटी कैमरे, टॉयलेट्स और ताज़ा खाने पीने उनसे कुछ बेहतर है। दोस्तों, इस स्टेशन के अलावा भी इस शहर में 2 मज़ीद रेलवे स्टेशन हैं, जहां पर यही सेम सहूलियात पाई जाती हैं। नंबर 6 मीरपुर ख़ास स्टेशन। ये स्टेशन सिंध के इलाका मीरपुर ख़ास में वाक़या है। ये रेलवे स्टेशन भी पाकिस्तान के बड़े स्टेशन में किया जाता है। ये इंडिया और पाकिस्तान को जोड़ने वाला एक अहम रेलवे स्टेशन माना जाता है, जो वजारत रेलवे तो नहीं चलती, पहले जो रेलवे चलती थी इंडिया और पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी कैमरास, वेटिंग एरियाज़, फूड शॉप्स, कैफ़े, टक शॉप्स और पीने का साफ़ पानी भी दस्तयाब है। नंबर 5 गोलड़ा शरीफ रेलवे स्टेशन। दोस्तों, ये स्टेशन इस्लामाबाद के जनूब मगरिब में वाक़या है, जो वजारत रेलवे के ज़ेरे असर आता है। इसकी इमारत का डिज़ाइन विक्टोरियन अंदाज में किया गया है। इसमें 5 बड़े हॉल हैं और एक रेलवे हेरिटेज म्यूज़ियम भी है, जिसे लाखों लोग विज़िट करते हैं। ये स्टेशन देखने वालों को पुराने बरसगीर की याद दिलाता है। इसे 1882 में बनाया गया था।
यहाँ मुसाफिरों को पीने का साफ पानी, खाने पीने की अशिया और ताज़ा मशरूबात के हवाला से दीगर सहूलियात भी फराहम की जाती हैं। नंबर 4, अटक खुर्द रेलवे स्टेशन। दोस्तों, अटक रेलवे स्टेशन 1880 में बनाया गया था, जो एक दिलकश माजी और शानदार फ़न तमीर का हामिल है। विक्टोरियन ज़माना में तामीर किया गया ये स्टेशन पत्थर की चनाई से बनाया गया है, जो दरियाए सिंध के किनारे एक खूबसूरत मंजर पेश करता है, जिसके चारों तरफ मंगलोर पहाड़ी सिलसिला है। दोस्तों, यहाँ आपको 1883 का तारीखी लोहे का पुल भी देखने को मिलेगा, जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा को मिलाता है। दोस्तों, जब ट्रेन इस स्टेशन पर आती है तो उसकी आवाज़ पहाड़ों में गूंजती है और यूँ महसूस होता है कि जैसे इंसान फिर से विक्टोरियन दौर में वापस चला गया है। नंबर 3, कराची कैंट स्टेशन। कराची रेलवे स्टेशन, जिसे कराची कैंट स्टेशन भी कहा जाता है, तकरीबन शहर के वस्त में वाक़या है। ये रेलवे स्टेशन कराची का दूसरा कदीम तरीन रेलवे स्टेशन है और पाकिस्तान की कदीम तरीन इमारतों में से एक है। दोस्तों, इस स्टेशन का पुराना नाम फ्रेज स्ट्रीट स्टेशन भी बताया जाता है। इस स्टेशन को 1896 से 1898 तक 2 साल के अरसा में तामीर किया गया। दोस्तों, बरतानवी दौरे हुकूमत में यही वो स्टेशन था जिसने कराची की मारूफ तरीन बंदरगाह को मुल्क के दीगर हिस्सों से जोड़ दिया था, और आज भी कराची कैंट स्टेशन पाकिस्तान के बड़े स्टेशन में से एक है। मुसाफिरों की सहूलत के लिए यहाँ पे 5 प्लेटफॉर्म्स और 8 ट्रैक्स हैं। इसके अलावा यहाँ खाने पीने की अशिया, रेस्टोरेंट्स और कैफ़े भी आसानी से मिल जाते हैं। नंबर 2, रावलपिंडी रेलवे स्टेशन। रावलपिंडी। दोस्तों, विक्टोरियन दौर का ये स्टेशन पाकिस्तान का दूसरा बड़ा रेलवे स्टेशन माना जाता है। ये ना सिर्फ बड़े सगीर की तामीराती खूबसूरती की एक शानदार मिसाल है, बल्कि एक पुराने खुशहाल दौर की वाक़यात भी है। दोस्तों, इसकी इमारत को पीले रंग के पत्थर से रवायती बरतानवी तर्ज पर ये थोड़ा सा सबसे मुझे तो बेहतर लग रहा है। के एक गुंजान आबाद इलाका सदर में वाक़या है। इसे 1881 में बनाया गया। दोस्तों, इस स्टेशन के बारे में एक दिलचस्प फैक्ट ये है कि 1919 में अफ़गान बादशाह अमानुल्लाह खान ने भी लंडी कोतल से इस रेलवे स्टेशन का सफ़र किया, ताकि अफ़गानिस्तान के साथ माहिदा करने के लिए बरतानवी वायसराय से मुलाकात की जा सके। दोस्तों, इस फैक्ट के लिए एक लाइक तो बनता है। नंबर 1, लाहौर रेलवे स्टेशन। ये पाकिस्तान के कदीम तरीन रेलवे स्टेशन में से एक है, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन होने का एजाज़ भी रखता है। दोस्तों, इस रेलवे स्टेशन को 1859 में मियाँ मोहम्मद सुल्तान चुगताई ने तामीर करवाया था। ये एम्प्रेस रोड लाहौर पर वाक़या है। दोस्तों, ये पाकिस्तान का एक पुरहजूम स्टेशन है, जहाँ हर वक्त लोगों का एक जमे गफ़ीर रहता है। इस जंक्शन पर 11 ट्रैक्स हैं और 11 ही प्लेटफॉर्म्स हैं। यहाँ मुसाफिरों के लिए टिकटिंग सर्विस, वेटिंग एरियाज़, कैंटीन, शॉप्स और पार्सल की सहूलियात भी मौजूद हैं। दोस्तों, अब बारी है इंडिया के 10 सबसे बड़े रेलवे स्टेशन। टॉप 10 रेलवे स्टेशन। इंडिया के 10 सबसे बड़े रेलवे स्टेशन कौन से हैं? टॉप 10 रेलवे स्टेशन ऑफ इंडिया। दोस्तों, इंडिया में इंडियन रेलवे ट्रांसपोर्टेशन में बहुत अहम किरदार अदा करता है, जो रोज़ाना लाखों मुसाफिरों और सामान की नकलो हरकत में मदद करता है। दोस्तों, इंडियन रेलवे के ट्रैक्स की लंबाई 1,14,500 किलोमीटर है और यहाँ तकरीबन 7,500 स्टेशंस हैं। इस वीडियो में आपको इंडिया के 10 सबसे बड़े स्टेशंस के बारे में बताया जाएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इस मालूमाती वीडियो को। टॉप 10 कलर यू कैन फाइंड टॉप फैक्टर हियर। नंबर 10, पटना रेलवे स्टेशन। पटना स्टेशन हिंदुस्तान के मशहूर 3 स्टेशन में से एक है और ये दिल्ली और कलकत्ता के दरमियान में वाक़या है। इसकी ये जोग्राफियाई लोकेशन इसे एक अहम तजारती स्टेशन बनाती है। दोस्तों, ये रोज़ाना तकरीबन 4 लाख मुसाफिरों को यहाँ से सहूलियात फराहम करता है। यहाँ 15 ट्रैक्स और 10 प्लेटफॉर्म्स हैं। नंबर 9, इलाहाबाद रेलवे स्टेशन। दोस्तों, ये इंडिया के ग्रेड रेलवे स्टेशन में शुमार किया जाता है। इस स्टेशन पर 10 प्लेटफॉर्म्स बनाए गए हैं और 16 ट्रैक्स हैं। ये स्टेशन रोज़ाना की बुनियाद पर तकरीबन 50,000 मुसाफिरों को
खिदमत फराहम करता है। दोस्तों सरकारी तौर पर इस स्टेशन को प्रयागराज के नाम से जाना जाता है। नंबर 8 कानपुर रेलवे स्टेशन। नंबर 8 कानपुर रेलवे स्टेशन इस मुल्क के 5 मरकजी स्टेशन में से एक है और ये इंडिया का दूसरा बहुत बड़ा है रेलवे यार। स्टेशन भी कहलाता है। यहाँ 10 कानपुर। प्लेटफॉर्म्स हैं जो हर रोज़ 2.3 मिलियन मुसाफिरों की खिदमत करते हैं। स्टेशन पर रोज़ाना बहुत ज़्यादा 475 ट्रेन 2.3 चलती हैं। मिलियन दोस्तों हुकूमत रेलवे 475 ट्रेन के मुताबिक ये मुल्क का दूसरा मुनाफा बख्श रेलवे स्टेशन है। नंबर 7 खरगपुर रेलवे स्टेशन। दोस्तों खरगपुर रेलवे स्टेशन सूबा बंगाल के जनूब मशरकी रेलवे जोन का मसरूफ़ तरीन रेलवे स्टेशन है। खरगपुर रेलवे स्टेशन के पास दुनिया का तीसरा सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है जिसकी लंबाई 1072.5 मीटर है। इस स्टेशन पर 12 प्लेटफॉर्म्स हैं और ये रोज़ाना 176 ट्रेन चलाता है। 176। नंबर 6 अहमदाबाद रेलवे स्टेशन। ये रेलवे स्टेशन इंडिया के सूबा गुजरात का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन माना जाता है और ये इस खित्ते का दूसरा बड़ा मुनाफा बख्श रेलवे स्टेशन है। यहाँ 12 प्लेटफॉर्म्स और 16 ट्रैक्स हैं। दोस्तों एक अंदाजे के मुताबिक रोज़ाना 340 ट्रेन यहाँ से गुजरती हैं। ये स्टेशन इंडिया में यहाँ की बहुत ज़्यादा यार के लिए भी आबादी भी बहुत ज़्यादा है ना। नंबर 5 न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन। न्यू दिल्ली इंडिया का कैपिटल जो है इनका रेलवे स्टेशन माना जाता है। यहाँ 16 प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ से रोज़ाना 350 से ज़्यादा ट्रेन गुजरती हैं। दोस्तों यहाँ से तकरीबन 5 लाख मुसाफिर अपनी मंजिल की जानब सफ़र करते हैं। इस स्टेशन के बारे में एक दिलचस्प फैक्ट ये भी है कि इंडिया की मशहूर पैलेस ऑन व्हील्स ट्रेन भी यहाँ से शुरू होकर वापस इसी जगह पर ख़त्म होती है। दोस्तों अगर आपको ये फैक्ट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई ज़रूर कीजिएगा। नंबर 4 चेन्नई रेलवे स्टेशन। हर रोज़ इस स्टेशन से 170 ट्रेन निकलती हैं। यहाँ 17 प्लेटफॉर्म्स हैं और 30 ट्रैक्स हैं। दोस्तों ये इंडिया के साफ़ सुथरे रेलवे स्टेशन में से एक है। यहाँ के 12 प्लेटफॉर्म्स दूर दराज के शहरों के ही ट्रेन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं जबकि बाकी 5 करीबी शहरों और मज़ाफ़ाती इलाकों के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। दोस्तों चेन्नई रेलवे स्टेशन साउथ इंडिया का सबसे मसरूफ़ तरीन स्टेशन है और ये सबसे ज़्यादा मुनाफा बख्श स्टेशन में भी शुमार किया जाता है। ये रोज़ाना 1 बिलियन से ज़ायद मुसाफिरों को डील करता है। नंबर 3 छत्रपति रेलवे स्टेशन। इंडिया के मशहूर शहर मुंबई में वाक़या ये रेलवे स्टेशन इंडिया के मसरूफ़ तरीन स्टेशन में से एक है। यहाँ से मुसाफिरों की खिदमत के लिए 130 ट्रेनें रोज़ निकलती हैं। दोस्तों इस स्टेशन का पुराना नाम विक्टोरिया टर्मिनस था और इसे यूनेस्को की आलमी सकाफ़ती विरसा साइट भी नामज़द किया गया है, लिहाजा ये इंडिया का एक कदीम स्टेशन भी माना जाता है। दोस्तों छत्रपति स्टेशन में 18 प्लेटफॉर्म्स हैं। इनमें से 11 प्लेटफॉर्म मुंबई शहर से बाहर लंबी दूरी की ट्रेन के लिए जबकि बाकी 7 प्लेटफॉर्म्स करीबी शहरों की ट्रेन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। ये रेलवे टर्मिनल रोज़ाना 1 मिलियन से ज़ायद मुसाफिरों को खिदमत फराहम करता है। नंबर 2 सीलदाह रेलवे स्टेशन। सीलदाह रेलवे स्टेशन कोलकाता का एक अहम स्टेशन है। यहाँ 21 प्लेटफॉर्म्स हैं और 28 ट्रैक्स हैं। दोस्तों यहाँ से रोज़ाना की बुनियाद पर 78 ट्रेन गुजरती हैं जो तकरीबन 1.8 मिलियन मुसाफिरों को सफ़र के लिए खिदमत फराहम करती हैं। इस शानदार स्टेशन को 19वीं सदी के वस्त में आवाम के लिए खोला गया था। नंबर 1 हावड़ा रेलवे स्टेशन। जी दोस्तों ये है इंडिया का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन। हावड़ा रेलवे स्टेशन रोज़ाना की बुनियाद पर मुसाफिरों के हुजम के लिहाज से मसरूफ़ तरीन रेलवे स्टेशन माना जाता है। इसके 23 प्लेटफॉर्म्स हैं और ये रोज़ाना तकरीबन 10 लाख मुसाफिरों को उनकी मंजिलों तक पहुंचाता है। यहाँ 23 ट्रैक्स हैं जिनसे रोज़ाना की बुनियाद पर 286 ट्रेन गुजरती हैं।
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। ये आज की वीडियो थी जो कंपैरिजन था पाकिस्तानी टॉप 10 रेलवे स्टेशन वर्सेस टॉप 10 इंडिया रेलवे स्टेशन। तो पाकिस्तान में भी फ़िलहाल कोई रेलवे स्टेशन न्यू नहीं बना और इंडिया में भी सेम था, लेकिन उनके जो रेलवे स्टेशन थे वो बहुत बड़े बड़े थे क्योंकि उनकी आबादी भी बहुत ज़्यादा थी। तो बाकी आप अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, फ़िलहाल के लिए अल्लाह हाफ़िज़।